श्यावर रामचंद्र की जय। महावीर हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। अथ दशम अध्याय। बोलो आनंदे हरि हरि बोल। राहु प्रवेश कीर्ति मुख महिमा कहंती नारद शुण पृथु दंड धर विष्णु को बंधु रूप रे पाई जलंधर लक्ष्मी सहित निज नवरे रहिला स्वर्ग श्री पाई दत्य महासुखी हेला किंतु देवता मानंक अति दुख मन न पाई जगतनाथंकर दर्शन एही प्रकार केते हे दिन गला देवता मानंक मध्ये चहल पड़िला सकल देवंको इंद्र राय निज पाश आम्भंको नाई सबु कहिले संदेश से कथा कहिबा राय शुण मन दे पद्म पुराण उत्तर खंडु सार फे बासव बाज नारदंकु चाहिण कहन्ति पुरंदर के कहिबु महामुनि अवस्थाम्भर विष्णुक विभूति आम्भे देवगण जेते से आम्भर त्राण अटंती साक्षाते से आम्भर त्राण कर्ता अटंती साक्षाते से ही प्रभु आम्भ दुखे होई अति दुखी स्वदेहरे चाली गले वैकुंठ उपेक्षी स्वदेहरे चाली गले वैकुंठ उपेक्षी जय राम राम राजी बोलुचन राजी बोलुचन राम दुर्मदन श्याम राजी बोलुचन राम दुर्मदन श्याम लक्ष्मी सहित रहिले जाई दत्यपुरे निर्माखी होई रहिलु सकल मरे महादत्य जलंधर विष्णु को पाइण आनंदरे सिंधु देशे करे राजपण सकल जीवर आत्मा प्रभु वासुदेव से प्रभु आम मानंकु होइले दुर्लभ से प्रभु आम मानंकु होइले दुर्लभ जीवन रे जेबे मोर आसिब संध्या जीवन रे जेबे मोर आसिब संध्या से संध्या हेउ तोर भजन संध्या से संध्या हेउ तोर भजन संध्या बोलिए श्यावर रामचंद्र की जय। बोलिए भक्तवत्सल भगवान की जय। बोलिए श्यावर रामचंद्र की जय। से प्रभु को सेवा पूजा आउ न हुई वृथा बंची रही बार किछि लाभ नाही दिक आंबर जीवन ओटो ये मुनि हरि भक्ति कथा आउ न पारिलु जानी
स्वर्ग भुवन रे थाई आओ केउ लाभ जेणु करी दर्शन न पाऊ वासुदेव। शास्त्र कहे जेउ लोक विष्णु भक्ति बिना बंची रहिले बिअर्थ जीवतार सिना कोटि श्री नुहे विष्णु सेवा को भाजन तुम्बे कि न जानो आहे ऋषि तपोधन सही मती आंबे जानो देवता सकले बंदी होइ श्री हरि रहिले दत्य आले सिंधु सुत जलंधर हीन बुद्धि कला आंब प्रभु को नैन मंदिर रखिला जानी नथिलु एपरि हेब बोली करि कौनसी कालरे होए नथिला एपरि। पूर्वे हिरण्य असुर धनुज दानव शून्य महाशून्य पुणी से मधु कैटव माली जे सुमाली माल्यपंत वज्रदंत बलि बैरोचन जे त्रिपुर नारक सूची जे नमुची जम्बु दैत्य माने थिले केही एले एहिपरि कर्मत न कले किंतु छार जलंधर एड़े कृत्य कला बाहुबले स्वर्गवर्त पाताल जिणिला जेवण प्रभु अटंती गर्भगंजन से पुरुषंकु रखिछि आकट करिण आउ एणिकी आंबर साहा केही नाही रखिले रखिबे एका प्रभु उमा साई तांकु ध्यान कले ओबा फेड़िबे दुर्गति एतको उपाय तुम्बे कर ब्रह्मज्योति शुणिल त पृथुराय इंद्रंक भारती पारु से बसाई कले करुण आपति सर्वदेवताए बसी कले निवेदन तेणु आंबे गलु सिंधु देश को बहन आम्भंकु देखिण जलंधर खुशी हेला पारु से बसाई बहु सेवा भक्ति कला बोइला जे केउठारु बपुरे आसिल किस देखियोचता कह तपशील आंबे कहिलु शंकर गौरीक पास जाइथिलु नाम तार ओटे कपिलास से पुर महिमा जे अति अगोचर सते योजन उच्च ओटे गिरिवर सत सत योजन ताहार दीर्घ प्रति धवल बरण तार ओटे दिव्य ज्योति विभिन्न पाद पलता नाही पटांतर फल वृक्ष मान तुई हजार हजार अमृत समान फल वृक्ष मानकर मलय पवन जेब होई धीरे धीरे सुनंदा नामरे नदीप हे अविरत से जलरे स्नान कले पाप हुए हत पशुपक्षी पतंग जे बिलसंती तई पक्ष रक्ष गणे छंती जूथ जूत होई शिव गौरी पर सादे सर्वे उल्लसित अहरह समस्तंक मन प्रफुल्लित रुद्र गण मान शिव पार्वती आसे रोही चामर ढालती मन रह से आनंद रे दीना केते रहीण सेठारे सुख भोग कलु रुद्र गणक संगरे तहु स्वर्ग भुवन को गलु पथ बाही सेठारु तुम्भ भुवने आसिलु निठाई नारदंक मुखु एहा शुणि जलंधर सादरे पूछंती धरि मुनिक पयर जय राम राम राजीव लोचन राजीव लोचन राम दुर्बादल श्याम जय राम राम राजीव लोचन राजीव लोचन राम दुर्बादल श्याम भूमुनि कहिब मते न करि गुपत ईश्वरंकु विभवजे संपद दाब मोहर संपद तुल्य अछि कि ताहार किए बलि जीव सत कह मुनि बर कहन्ति नारद मुनि शुण जल सुत जहा लेखि अछि ताहा कहिबि यथार्थ जय राम राम राजीव लोचन राजीव लोचन राम दुर्बादल श्याम जय राम राम
কাজী বলোচন কাজী বলোচন রাম দুর্বাদল শ্যাম তোহর সম্পদ তুল্য নহেব তাহার সম্পদরে নিশে উচ্চ হেব জলন্ধর সকল সম্পদ তোর নবরে দেখিলি যুবতী রত্ন গোটিয়ে দেখিন পারিলি যে বনশ্রী মানে অছন্তি শিবপুরে সে তো অপূর্ব বাবু তোহর রাজ্যরে জয় রাম রাম রাজীব লোচন রাজীব লোচন রাম দুর্গাদল শ্যাম জয় রাম রাম রাজীব লোচন রাজীব লোচন রাম দুর্গাদল শ্যাম বলে শিয়াবর রামচন্দ্র কি সমস্ত রয়েছে সিনা স্ত্রী রত্ন নাহি এতিকিরে উণা নিশ্চে হেব নর সাই নয়ন বিহীন যেনে ওটে অলঙ্কার যুবতী নথিবা বীর তেনে অসুন্দর এণু করি তুচ্ছ সিনা সম্পদ তোহর তেণু তো রাজ্যরে নাহি স্ত্রী রত্ন সার শুনি করি জল সুত মহালজ্জা পাই অল্প ক্রোধরে বাণী প্রকাশ করই ভৌমুনি কহসি শিব ঘরণী কিপরি নারী মানঙ্ক মধ্যরে সে কেড়ে সুন্দরী মোহর ঘরণী জাণ ওটে বৃন্দাবতী জগত মোহিনী সে তো ওটে রূপবতী আবর যে স্বর্গপুর যেতে অপসরী রূপ গুণ অনুপম সমস্তে সুন্দরী রম্ভা মেনকা সহিতে পুণি তিলোত্তমা এহাঙ্ক রূপ গুণকু কে দেব উপমা এমানে অছন্তি মুনি মোহর নগরে জনে জনে রূপবতী মোহর জানিবারে কি কহিবি মোহর ভগ্নীর রূপ গুণ তাহার শরীরে অছি সমস্ত লক্ষণ বিষ্ণুর ভারিজা লক্ষ্মী অছন্তি মপুরে দেবস্ত্রী আসন্তি তাঙ্ক দর্শনরে এ সর্বসুন্দরী নারী মপুরে অছন্তি সন্দেহ লাগিলা মুনি কহ কিশরীতি কহুছন্তি মুনি বর শুণ নর সাই আপণে কহুছ সিনা আপনা বড়াই যেবন স্ত্রী মানে অছন্তি তরফে সেমানঙ্ক সৌন্দর্যকু কহে একঠারে তথাপি শিব ঘরণী পার্বতীঙ্ক তুল তথাপি শিব ঘরণী পার্বতীঙ্ক তুল আনি অঙ্গুলি কি তা নৈব সমতুল হিমালয় দুর্লণী যে শিবঙ্ক ঘরণী পর্বতর উৎপত্তি পার্বতী নাম পুণি গৌরী রূপ দেখিণ জনক ক্ষোভ কলা অগ্নি ভিতরে যাইণ ধসাই পশিলা তথাপি নহিলা সম পার্বতীঙ্ক পরি এমন্ত গটই জানো স্বরূপ তাহারি কল্পে তপ করি শিব শিবাঙ্কু পাইলে তাহার মহিমা মুখে কহি নুহে ভরে বিধাতা পুরুষ সে কন্যার রূপ দেখি আপনা মনে বিচার কলে অষ্ট আখি পার্বতী সমানে ঝুম তারি তা ঝেড়া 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 ঝুম
राम हे राजीव लोचन राजीव लोचन राम राम हे दुर्पाद श्याम
बोले श्यावर रामचंद्र की जय। एते भाली सत्येक बरस एक चिते निर्माणी बसिले एक नारी बहु मते तथापि तो पार्वती तुल्य न होइला से रूप देखि करिण लज्जित हेले भी तहु मन दुख पाई चतुर आनन से कन्या को समुद्र रे देले को फिंगिण लक्ष्मी रूपे से कन्या हेला उत्पन्न काले से कन्या को लाभ कले नारायण से ही एणे जान तोर पुर रे रही ताहांकर तुले काहू पार्वती को गछि संसार मध्य चंदी जेतेक सुंदरी कही हेले पार्वती को न होइबे सरी लौ मुद हेब काऊ पार्वतीर तुल कनकर सम काऊ हेब पाट फुल कामधेनु संगे गाई होइब किशोरी पार्वती को सम काई हेब अन्य स्त्री सृष्टिकर्ता विधाता देखिण हंती मोहि पार्वती को देखि विष्णु शिव अर्घ्य दे लोभिन पारिले विष्णु पार्वती कलीला चिंता करी निजे निजे होई गले कला पार्वती रूप देखि चंद्र चिंता कले रुद्र मुकुट तले जाई विश्रामिले जोगी जने देखे काम बसे होई बाई पार्वती रूप जान ये मंत अटई रूप देखे शिवक्षण छाड़ी न पारती अहर आपणा संगरे घेनी थांती स्वभाव जोगी बेश अटंती शंकर जटाजुट मस्त करे अप्रच शरीर सकल रही चिना ये तिकित नाही एणु करी पूर तोर वशभाधीश रूपे दत्य को चाट करी मुनि फेरी गले अन्य स्थाने बिना जंत्र घेनी नारद वाक्य शुणी दत्य जलंधर पार्वती नाम शुणी हेला कामातुर सकल चिंता को छाड़ी कामे हेला बाई तनु तापित ताहार हेला सज्जा साई हेमंत मंदिर बसी दत्य जलधर निकटे राई आणिला सिंहिका कुमार कोइला बहन जाओ कपिला सगिरी से पतते कही बजाई संदेश मोहर बोली बवा देश दे चंदी जलंधर जय राम राम राजी बोलो जन राजी बोलो जन राम दुर्पद श्याम जय राम राम राजी बोलो चन राजी बोलो चन राम दुर्पद श्याम राजी बोलो चन राम दुर्पद श्याम विष्णु परि लोक तार आयते अछंती लक्ष्मी सह सेवा कार्य ¡Gracias!
राम जय राम राम राजी बोलो चन राजी बोलो चन राम दुर्बादल श्याम राजी बोलो चन राम दुर्बादल श्याम जय राम जय राम राम राजी बोलो चन राजी बोलो चन राम दुर्बादल श्याम राजी बोलो चन राम दुर्बादल श्याम बोलिए श्यावर रामचंद्र की जय। तुम्बर घरणी जे पार्वती जो नारी जलंधर पास दे आस बेग करी स्वभाव जोगी पुरुष अटंती आपण नारी संगे रहिबार किस प्रयोजन राजांकर योग्य सिना अटंती ए नारी पार्वती घेनी मो संगे आस बेग करी एमंत कहिबो तांको शीघ्र होई जाओ राजा आज्ञा पाई गला सिंगी कातनय कपिलास पर्वतरे होइला प्रवेश शिवपुर देखि तोष होइला राज्ञास द्वार देशे नंदी छंती जगुआल होई राहु जणाइला राजा आज्ञा बोली कही शिवंकु जणाई नंदी सिंगिका सुतकु द्वार खोलि घेनी गला भीतर पुरकु देखिला रत्न मंडप सुवर्ण बेदी रे विजय करिछंती महादेव व्याघ्रम्बरे बेदी मंडप रे कर्पूरर गुंड मिंची अतर पनीर चंद्रा तप परे सिंची बेदी मंडप उपरे चंद्रा तप टाणी से स्थान विजय करिछंती शूल पाणी शुद्ध स्फटिक शरीरे दिशे तेज कांति विविध मणिमाणिके शोभा पाउछंती जटा जुट मस्तक दिशे शोभावन लोलाटरे अर्धचंद्र दिशई शोभन बेनी कन्नरे कुंडल पीराज दिशई पारुषरे पारिषद गण छंती रही कोले घेनी पार्वतीको भोला महेश्वर क्षीर समुद्रे जेने आदि निराकार मंडपर तले उबा होई राहु दत्त शिव गौरी चरणे कला दंडवत बोइला जलंधरर अटई मुदूत आज्ञा घेनी आपणक पास उपगत जेवन कारण जाण आसी अच्छे मुई से कथा गोटे कहबे शुण मुकई नाम तार जलंधर महाबलियार बाहुबले से जय कला तीनपुर विधातांक परे महाबलियान से जगत जन मानंकु किंकर गणई विष्णु सहित सबंकु रखिला आयते ताहार जे आज्ञाकारी होइले समस्ते सकल संपद मान आनी ठूल कला एबे जान आपणक आसे पठाइला आपणक प्रिय बती जे बण रमणी कहते आंभ निकट शीघ्र देव आणी पार्वती को घेनी एबे मोर संगे आस समर्पी दे आसीब जलंधर पास सिंधु देशनर पति राजा जलंधर तुम्हर मणि को तांकु दियो उपहार जय राम जय राम राम राजी बोलो चन राजी बोलो चन राम हे दुर्बादल श्याम जय राम राम राजी बोलो चन राजी बोलो चन राम हे दुर्बादल श्याम राहु वाक्य शुणी शिव स्तंभीभूत हेले अति क्रोध भर होई वाक्य उत्तरिले शिवंक कोपरु पुरु शेक जात हेला नृसिंह पराए मूर्ति ताहार होइला शुक्लवर्ण तनु ज्योति बीरा ते दिशई
दंत पंती विदुर कांति परी तम कोई हो उत्कट लोमताहार दिए सिंह रड़ी पिंगल बरण केश दिशे ऊर्धे पड़ी ज्वलंत अग्नि पराए दिशे बेनी आखि भय कला राहु दत्त नयन रे देखी शरण शरण बोली शिव पाद तले गड़ खाली नियो छाड़ी चरण कमले बोले श्यावर रामचंद्र की जय। पेशिलार दूत मुई ओटो ये देव मोते ना सियो बाके जस अर जीव तु सर्व मंगल प्रभु परमेश्वर तब दर्शने पाप ताप हुए दूर आपणक आशीर्वाद हुए जहाठारे कुबेर समान से चिरे हेमंत तब महिमा ओटय पारम्बर अपराध क्षमा कर महेश्वर राहु मुकु एहिपरि शुणी सदाशिव क्रोध परिहरि हेले अति शांत भाव देखि कुपित पुरुष तर तर हेला राहु को भक्खिबा पाई पाटी मेला कला शिव आज्ञा देले तोते भक्ष कर तुई शुणी करी क्रोधांकुर निज को भक्षई चरण ठारु से हृद जाक कला गिली देखी करी प्रसन्न होइले देवशूली बोइले तु एही द्वारे रह क्रोधांकुर कीर्ति मुख बोली नाम होइला तोहर आम्भर निवास अग्रभागे तुहि थाओ सर्वप्रथमरे जानो पूजा विधि पाओ एपरि ताहाकु बर देई महेश्वर राहु को आदेश देले पळा जा सतर लौहमय रथे बसी सिंहिका नंदन सिंधु देश अभिमुखे कला पलायन शिव गौरी निज पुरे रहिले अचिंते कहती नारद जे शुणती पृथुनाथे हरिबल हुळहुळि दियो शोभवाळी लक्ष्मीनारायण नामे दियो पुष्पाञ्जलि पद्मपुराण उत्तर खंडे ये चरित पढ़ि शुणि नर माने लभिबे मुकत इह जन्मे सुख अन्ते वैकुण्ठे बसिब गणेना कपाल कीर्ति जुगे जुगे थिब जे राम राम राजीव लोचन राजीव लोचन राम दुर्बादल श्याम जे
जे राम राम राजीव लोचन राजीव लोचन राम दुर्बादल श्याम बोले श्यावर रामचंद्र की जय। इति श्री पद्म पुराणे उत्तरकुंड कार्तिक पुराणे राहु प्रवेश कीर्ति मुख चरित कथने भक्त ना कपाल कृत नाम दशम अध्याय वृंदावन विहारी लाल की जय। नागपाल विरचित এই পবিত্র কার্তিক গ্রন্থ আজি তার দশম সোপান দশম অধ্যায়কু এটি রুখুছু আসন্তাকালি আগামী অধ্যায় পুনি শ্রবণ করি পারিবে সেতেবেলে পর্যন্ত সমস্তঙ্কু হার্দিক হার্দিক শুভেচ্ছা জয় জগন্নাথ জয় জয় শ্রী রাধে রাধে জয় জয় শ্রী রাধে রাধে জয় জয় শ্রী রাধে।